तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम बताने वाले हैं कि हमारे यूजी की नई गन की स्किन आई है, जो कि एक पिस्तौल गन है। और यहाँ पे बात यह है कि ये गन का लूट क्रिएट है ना, हमें डायमंड में भी मिलता है और गोल्ड में भी मिलता है। तो आइए चलो जल्दी से वीडियो की तरफ चलते हैं। और हाँ दोस्तों, आप अगर हमारे चैनल पर नए हो तो जल्दी से यार हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और हाँ, लास्ट तक जरूर देखना, लाइक कमेंट शेयर जरूर ठोक देना। तड़प ही ऐसी है ना। 100 टिकट्स पे हमारी ये यूजी की गन मिलती है। रुको जरा, सब्र करो। देखते हैं कितने टिकट्स हुई। 34 हुई है, 34। निकल जा निकल जा। दस मैक्स 11 लेंगे अब 10। दोस्तों परमानेंट हमें मिल गई है परमानेंट यूजी की स्किन। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, सी यू।